Hello guys, good morning to all of you. This is my Giraj here and now we are going to get discuss about the logic gates and their explanation. So what's a logic gate? So logic gate, simply we can say that this is a syntax or this is a formula by which we can solve all types of the calculation. Okay, so these are known as logic gates. So in the computer, whatever we used the syntaxes for the calculation of all types of inputs, so that's are known as logic gates. So logic gates also splits into two parts. First one is analog and second one is digital. So analog signals and these are digital signals. So analog signal are just a sinusoidal form, just like this, or you can also draw like in this way, in this pulses form. And digital circuits operates only 0 or 2, like this. It works in this region, okay, not in the form of pulses, like the lower region whose is 0 level and this upper level is works as a 1 level. So it works in only two values, 0 and 1. And 0, you know that any type of negative response, okay, or just to take an example of the switch. So whenever switch is off, then that value is 0 and 1 is positive response, means switch is on. तो किसी भी वैल्यू के नो के लिए 0 और एस के लिए 1, ओके, ये दो वैल्यू यूज होंगी और 0 होती है ये और 1 होती है टॉप वैल्यू और ये बॉटम वैल्यू होती है. एंड दीज टू वैल्यूज, जस्ट वी नो दैट द बाइनरी कंडीशन, ओके, यू नो अबाउट इन दिस सिचुएशन दीज आर वर्क्स एज द बाइनरी, ओके. So binary, in the binary digit, 0 works as the any type of negative response, whereas 1 works as any types of positive response, okay. So it works in the voltage between 0 to 5 volt. In this region it operates, okay. So these are the two signals, like analog signal and digital signal. So digital signal is also all types of the electronic circuits we will use, and it operates between 0 to 5 volt, and this the bottom value 0 is any of negative response and 1 is the any positive response, okay. So let me consider here, how will we convert decimal to binary or binary to decimal. So first of all, let me discuss here, this is the decimal value. For an example, 43, this is decimal value, converts into the binary, means 1 or 0 के form में कैसे convert करें, देखते हैं. जब भी इसको convert करना हो, so binary में convert करना है, so 2 से divide करेंगे और जो भी remainder बचेगा वो यहाँ पर नोट करेंगे. So 1, फिर 2 से डिवाइड करेंगे और तब तक डिवाइड करते रहेंगे जब तक 1 ना आ जाए. सो इट इज इक्वल टू, ये डिवाइडेंट लिखते हैं बार बार, यहाँ फिर 1 रिमाइंडर में, 5 टाइम 0 रिमाइंडर, 2 1 रिमाइंडर एंड 2 से 1 टाइम और 0 रिमाइंडर, और लास्ट में जो 1 आता है उसको भी यहीं पे लिख देते हैं और अपोजिटली काउंटिंग करते हैं. सो देखिएगा, जो भी वैल्यू गिवेन हो उस वैल्यू को 2 से डिवाइड करते रहेंगे, यहाँ पर डिवाइडेंड लिखेंगे और यहाँ पर रिमाइंडर वैल्यू लिखेंगे, लास्ट में जब तक कि 1 ना आ जाए, और जब 1 आ जाए लास्ट में तो उसको 1 को भी यहाँ पर कैरी कर लेंगे, और ऐसे
व्हाट के लिए अपोजिट डायरेक्शन में लिखेंगे, सो 1 0 1 0 1 1 1 0 1 0 1 1, ये होगी बाइनरी वैल्यू ऑफ दिस। ओके सो 43 की जो वैल्यू आई ये आएगी। सो इन दिस वे वी विल सॉल्व द डेसिमल टू बाइनरी, सो दिस इज इक्वल्स टू 43 डेसिमल कन्वर्ट्स इनटू बाइनरी 1 0 1 0 1 1। ओके नाउ लेट मी कंसीडर एनी डेसिमल वैल्यू लाइक इन द टर्म ऑफ डेसिमल लाइक 375, ये है, इसको हम बाइनरी में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो क्या करेंगे, तो जब डेसिमल वैल्यू कोई हो उसको बाइनरी में लाना है तो उसके लिए हम मल्टीप्लाई करते हैं उसमें 2 से, और यहाँ पर इनकी मल्टीप्लाई लिखेंगे। तो यहाँ पर जो भी इंटीजर वैल्यू आती है वो यहाँ पर आप काउंट करेंगे, तो 0 आई है तो 0। अब जैसे जो भी डेसिमल के बचे हुए पार्ट हैं उनको अगेन कैरी करेंगे और 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये 1.500, यहाँ पर इंटीजर वैल्यू 1 आ गई। नेक्स्ट जो डेसिमल वैल्यू है उसको फिर 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, सो ये आ जाएगा, ये भी 1 लिख लिया, और अगेन 0 आ जाएगी, तो 0 को आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 0 ही आता जाएगा। फिर भी अगर आपको यहाँ से ऐसे कोई डिजिट जहाँ 0 0 नहीं आ रहे, मीन्स रिपीट होने लगे राउंड ऑफ वैल्यू, जैसे देखिए 500 वैल्यू थी 375, मीन्स 400 के राउंड ऑफ वैल्यू थी, तो आप यहीं से भी इसको रोक सकते थे। ओके उसकी जो वैल्यू में है कोई चेंज इतना नहीं आएगा, तो डेसिमल के 2 डिजिट के बाद इतना कोई चेंज मायने नहीं रखता, तो ध्यान रखिएगा जहाँ राउंड ऑफ वैल्यू मिलने लगे उसी जगह से उसको आप रोक देंगे। तो जैसे 500 है यहाँ तक के ले लिया, इसके बाद इस वैल्यू को स्टॉप कर देंगे और इसको सिंपली ऐसे ही काउंट करते हैं, तो ये डेसिमल के साथ 0 1 1 2 ये लिखेंगे। ध्यान रखिएगा जब डेसिमल के साथ कोई वैल्यू लिखी हो उसमें 2 से मल्टीप्लाई करके लिखते हैं आप डेसिमल वैल्यू, और इंटीजर वैल्यू जो भी है उनको हम यहाँ पर काउंट करेंगे एज अ बाइनरी फॉर्म में। सो 0 आया, फिर 750 को हमने जो बचा हुआ डेसिमल पार्ट है 2 से मल्टीप्लाई किया, 1.5001 को यहाँ पर बाइनरी फॉर्म में, और डेसिमल वैल्यू को फिर कैरी ऑन किया, फिर 2 से मल्टीप्लाई, तब तक करते रहते हैं जब तक कि वैल्यू रिपीट ना करे। ओके सो ये वैल्यू आ गई इसकी, अब देखिएगा ये आ गया 0.375 × 10 = 0.0112। सो अगर आपको कोई कंबाइंड वैल्यू गिवन हो और सॉल्व करने के लिए दे दी जाए, फॉर एन एग्जाम्पल जैसे 43.375 जिसको आपको कन्वर्ट करना है बाइनरी में, तो देखिएगा 43 को हमने जैसे कन्वर्ट किया वैसे ये वैल्यू आ जाएगी 1 0 1 0 1 1, और बची हुई वैल्यू को डेसिमल के आगे की वैल्यू को जैसे कन्वर्ट किया है वो 0 1 1 डेसिमल के साथ लगा करके रख देंगे, ये वैल्यू इसकी हो जाएगी बाइनरी में कन्वर्ट। ओके अब हम चेक करते हैं बाइनरी को डेसिमल में कैसे लाएंगे, तो देखिएगा अगर हम यही वैल्यू ले लें तो डेसिमल वैल्यू हमारी यही आ जानी चाहिए। ओके सो 43.375 × 10 कन्वर्ट्स 1 0 1 0 1 1.0 11, ये देखिएगा इसको हम चेक करते हैं, सो कन्वर्जन ऑफ बाइनरी टू डेसिमल, अब हम ये चेक कर रहे हैं, तो इसके लिए अब ये वैल्यू 1 0 1 0 11.011 इसको बाइनरी में, बाइनरी से डेसिमल में लाना है, तो इनको देखिए ऐसे यूज करिए 1 0 1 0 11.011, और डेसिमल पार्ट से जहां लेफ्ट साइड है और डेसिमल से राइट साइड है तो लेफ्ट वाली वैल्यू 2 पावर 0 2 पावर 1 2 पावर 2 2 पावर 3 2 पावर 4 2 पावर 5, ये मल्टीप्लाई में लिखेंगे, सारी वैल्यू में ऐड कर दें, और इसके बाद इसकी वैल्यू निगेटिव चलेगी 2 पावर -1 -2 -3, इधर भी मल्टीप्लाई करके ये लिखेंगे डेसिमल के साथ। देखिए
टू पावर जीरो की वैल्यू वन होगी और वन का मल्टीप्लाई वन में वन आएगा, प्लस टू पावर वन का टू और वन का मल्टीप्लाई तो टू ही रहेगा, टू पावर टू फोर इंटू जीरो जीरो आएगा, टू पावर थ्री एट इंटू वन एट आएगा, ये जीरो में मल्टीप्लाई जीरो, और ये थर्टी टू इंटू वन थर्टी टू, थर्टी टू एट फोर्टी, फोर्टी टू एंड वन दैट इज इक्वल टू फोर्टी थ्री, प्लस डेसिमल लगेगा इसका मल्टीप्लाई जीरो, प्लस ये देखिएगा टू पावर माइनस टू को हम लिख सकते हैं वन अपॉन टू पावर टू दैट इज वन बाई फोर, वन बाई फोर का मल्टीप्लाई वन में तो पॉइंट टू फाइव, प्लस वन बाई एट का मल्टीप्लाई वन में वन बाई एट और ये आ जाएगा पॉइंट वन टू फाइव, तो ये जब ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा पॉइंट थ्री सेवन फाइव, जब इसको कम्प्लीटली ऐड करेंगे 43.375 कन्वर्टेड इनटू डेसिमल वैल्यू, और यही वैल्यू थी और ये हमने प्रूव कर लिया। सो इन दिस वे वी विल चेंज द बाइनरी टू डेसिमल और डेसिमल टू बाइनरी, एंड हियर वी विल आल्सो डिस्कस अबाउट द एडिशन सब्ट्रैक्शन ऑफ दीज वैल्यूज। सो हाउ वे वी विल ऐड एंड सब्ट्रैक्ट the values, okay? So here also we will discuss the addition subtraction of their values. So in this way let me discuss here how we will add. So addition of the value, so you know that 0 plus 0 equals to 0, 1 plus 0 that is equals to 1, 0 plus 1 is equals to 1, and 1 plus 1 equals to 10, जहां 0 वैल्यू होती है, वैल्यू 0 है and 1 कैरी ऑन करेंगे, ओके, मतलब नेक्स्ट वैल्यू में उस 1 को कैरी ऑन कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं, तो इस तरीके से ये एडिशन वैल्यू होंगे। चेक करते हैं इनका एक एग्जांपल, जैसे 101 है एंड 110 ले लीजिए, इनको ऐड कर दीजिए, देखिएगा 1 और 0 ऐड करके क्या होगा, 1 0 1 1 1 1 क्या आएगा 10, तो इस तरीके से ऐड करेंगे। अब यहाँ पर तो ये लास्ट वैल्यू थी, अगर कोई दूसरा एग्जांपल ले लें जैसे 10 11 एंड 1001 1001, तो देखिएगा इसको ऐड करेंगे तो क्या आएगा 1 1 10 आएगा, हमने 0 लिया और 1 को क्या किया कैरी ऑन किया आगे, सो 1 0 1 और ये 1 हमने कैरी ऑन किया तो 1 1 फिर 10 हो गया, ठीक है, और 10 का फिर 1 कैरी ऑन करेंगे तो 0 0 0 ही रहेगा, और 0 में 1 ऐड करेंगे तो 1 एंड 1 और 1 ऐड करेंगे तो 10 आ जाएगा, क्लियर। हियर अगेन देखिएगा 1 1 ऐड किया तो 10 आया, हमने लिखा 0 और 1 को क्या किया कैरी ऑन किया, आप देखिएगा 1 0 1 रहेगा और ये 1 हमने कैरी ऑन किया तो 1 के साथ 1 जब लिखेंगे तो फिर 10 आएगा, फिर हमने 0 लिखेंगे और 1 को कैरी ऑन करेंगे नेक्स्ट के लिए, 0 और 0 ऐड करेंगे तो 0 आएगा और ये 1 कैरी ऑन करने से तो 0 और 1 1 और 1 और 1 फिर 10 और यहाँ से फिनिश है, तो इस तरीके से ये ऐड करने वाले करेंगे। Now, let me discuss here how will we take the subtraction of all these values. So, 0 minus 0 that is 0, 1 minus 0 is equals to 1, okay, and 1 minus 1 is equals to 0 and 10 minus 1 is equals to 1. Okay? Means, यहाँ पर 0 माइनस 1 अगर लिखें तो ऐसे लिखेंगे इसके पहले से जो भी होगा 1 कैरी करेंगे जो भी आएगा और 1 कैरी करने से ये फिर 10 हो जाएगा, इसलिए 0 माइनस 1 को कैसे शो करेंगे 10 माइनस 1 करके, क्लियर। अच्छा देखते हैं इसका एक एग्जांपल, जैसे 101 और 100 इसको सब्ट्रैक्ट करना है तो 1 में 0 सॉरी 1
जीरो में जीरो जीरो, वन माइनस वन जीरो, ये आ जाएगा। एक और एग्जांपल लेते हैं, वन वन जीरो वन एंड टेन टेन, ऐसे कर लीजिएगा। देखिएगा वन में जब जीरो माइनस करेंगे तो वन आएगा, ओके, और जीरो में जब वन माइनस करेंगे तो ये सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, तो इसको हमने इसके साथ कैरी किया। तो जीरो के साथ जैसे हमने वन कैरी किया, क्या आ गया टेन, और टेन में वन को माइनस करेंगे तो क्या आएगा वन, और यहाँ क्या बचा, यहाँ ये वन आगे चला जा चुका है, तो अब यहाँ बचा था जीरो, और जीरो में जब जीरो को माइनस करेंगे तो जीरो, और वन में वन को माइनस करेंगे तो जीरो। क्लियर, देखिएगा वन में जीरो सब्ट्रैक्ट किया तो सिंपल वन, जीरो में वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो में वन माइनस नहीं होगा, तो इसके लिए हम पीछे से एक कैरी किया, तो ये वन इसके साथ आ गया, तो यहाँ क्या बचा जीरो। अब हम यहाँ पर जैसे ही वन आया तो ये क्या हो गया टेन, टेन में वन माइनस होगा तो क्या आएगा वन। अब यहाँ जीरो बचा था, जीरो में जीरो को माइनस करेंगे जीरो, वन में वन माइनस किया जीरो आया। क्लियर, इसी तरीके से हम मल्टीप्लीकेशन को भी सॉल्व करेंगे, और मल्टीप्लीकेशन वैल्यू कुछ इस तरीके से होंगी, मल्टीप्लीकेशन सिंपल जैसे आप मल्टीप्लाई करते हैं, इनमें कोई चेंज नहीं है, जीरो इंटू जीरो जीरो होगा, वन इंटू जीरो जीरो, जीरो इंटू वन जीरो, एंड वन इंटू वन वन होगा। क्लियरली, सो लेट मी टेक एन एग्जांपल, टेन टेन वन इंटू वन जीरो वन, देखिएगा पहले वन से मल्टीप्लाई तो सारे डिजिट यही आ जाएंगे, फिर जीरो से तो सारी वैल्यू जीरो हो जाएंगी, तो जीरो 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 इंटू वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सारी वैल्यू फिर जो है वही रहेंगी, वन जीरो वन वन टेन होगा, और टेन से हम जीरो लिखेंगे, वन कैरी करेंगे, जीरो और वन वन आएगा, ठीक है, और वन टेन आएगा, फिर जीरो, फिर यहाँ पर एक ये, इस तरीके से इसका मल्टीप्लीकेशन भी सॉल्व कर सकते हैं। ओके, okay?